फिर आपकी आ जाती है बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग, अगर आपको अच्छी ऑडियो गैदर करनी है, साउंड रिकॉर्डिंग ऑटो। इसको जी कभी भी ऑटो पे मत रखो, मैनुअल पे रखो। मैनुअल पे रखो और जो रिकॉर्डिंग का लेवल है इसको थोड़ा सा ऐसे यहाँ पे नीचे ले जाओ, वरना होगा ये कि जब आप अपना एक्सटर्नल माइक इसमें लगाओगे कैमरे के अंदर और जब आप ऑडियो कैप्चर करोगे तो वो जो ऐसा अजीब सा नॉइज़ आता है ना यार माइक लगाने के बाद भी बैकग्राउंड में, वो आपकी ऑडियो में आएगा और आपका सारा मज़ा किरकिरा कर देगा। तो ये याद रखना, आप मेरे को बाद में धन्यवाद बोलोगे इस सेटिंग को देखने के बाद। तो अगर आपके माइक में प्रॉब्लम आती है, आपने एक बेहतरीन माइक खरीदा है, महंगे से महंगा माइक ले लिया, फिर भी आपकी ऑडियो में एक अजीब सा नॉइज़ आ रहा है, मज़ा नहीं आ रहा है, तो तब आप चाहो, चाहे आपके पास निकॉन का कैमरा हो, चाहे सोनी का कैमरा हो या फिर कैनन का कैमरा, रिकॉर्डिंग लेवल को जाओ मैनुअल पे करो, ऑटो से हटाओ उसको, ठीक है। साउंड रिकॉर्डिंग को मैनुअल पे करो, रिकॉर्डिंग लेवल को काफ़ी नीचे की तरफ ले जाओ। बाद में अगर आपको ऑडियो को बढ़ानी है तो आप उसको बढ़ा सकते हो। अब ये जो ऐसी नॉइज़ आती है वो इसलिए आती है कि जब आप कैमरे को ऑटो पे डाल देते हो तो वो आवाज़ को बैलेंस करने के लिए उसको बढ़ा देता हो, जिस दौरान आप नहीं भी बोल रहे होते तो वो उन चीज़ों को ऑटोमेटिकली एक लेवल तक लेके जाने की कोशिश करता है। तो आपके जो बैकग्राउंड में एक अजीब सा जो नॉइज़ होता है वो एम्पलीफाई हो जाता है, वो फिर वो ऐसा ऐड हो जाता है। आई होप आपको समझ में आ गया हो, बट जो सॉल्यूशन है वो आप इसको ट्राई करना, आपका वो नॉइज़ बिल्कुल गायब हो जाएगा।